आफ्ताब यार एक बात तो बता, बड़े साल हो गए धागा बांधा हुआ, क्या राज है इसका? अबे बड़ी लंबी कहानी है यार ये। बता तो सही यार आज। अबे वो अपने पहुंचे हुए बाबा नहीं है, बाबा नंगे शाह, हाँ हाँ। उन्होंने मेरे को दिया था। बोले अपने गले में बांध लेना और अपनी बंदी है गले में बांध लेना। यार फिर तो भाभी घर पे होगी। अबे कहाँ यार, उसने बांधा ही नहीं। अबे यार। अबे वो किसी और के साथ भग गई। अगर वो बांध लेती तो आज वो मेरे इंतजार में होती यार। यार बंदा ये धागा शागा ना बांधे, ये ऐसी बातें, ये झूठ बातें होती हैं सारी। अबे बस निकाल रहा हूँ यार मैं इसको, बस काट दूंगा। ये निकाल के मेरे बांधी हो। अबे हरामी,